आलमगीर में मूसलाधार बारिश ने शहर को डुबो दिया है, जबकि शहर के मुख्तलिफ इलाके जो हैं वो ज़ेरे आब आ गए हैं। आलमगीर, मेन बाजार, रेलवे फाटक और खंडा चौक में इस वक्त बारिश का पानी जो है 2 से 3 फुट जमा होने से जो कारोबारी हजरात हैं उनको भी शदीद मुश्किलात का सामना है, जबकि निकासी आब का बेहतर इंतजाम न होने की वजह से शहर में इस वक्त जगह जगह जो है सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। अगर मैं जीटी रोड की बात करूं तो करियाला जीटी रोड के ऊपर जो है इस वक्त पानी जमा है, जिससे यहां से गुजरने वाली ट्रैफिक के साथ साथ जो शहरी हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना है। इसी तरह मेन बाजार में भी पानी जमा होने से जो कारोबारी हजरात हैं उनके कारोबार भी मुतासर हो रहे हैं, जबकि जो अहले इलाका हैं उनको भी शदीद मुश्किलात का सामना है। दूसरी जानब इंतजामिया की जानब से नालों की सफाई ना किए जाने की वजह से जो बारिश का पानी है वो जो है शहर में ही जमा होने से शहर तालाब का मंजर पेश करता है, जिससे यहाँ से गुजरने वाले शहरियों के साथ साथ जो अहले इलाका हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना है।